लोड कैसा है। तो आज की इस वीडियो में हम हैं 770 मशीन में क्या अंतर है तो चल रहे देखते हैं। ये हमारा टम्पर बाजू में खड़ा है 21-34 तो चल यही है हमारे 770 मशीन का पैक का है। ये है लॉक, बूम लॉक, ये क्या करना है साइन, ये नंबर प्लेट M06 BU 2514। ये हमारे मशीन का नंबर है। लिंक पिन, स्टेबलाइजर पिन, सब स्टेबलाइजर पिन नंबर जानते हैं। स्टेबलाइजर, टायर, आगे का टायर, टायर हाइड्रोलिक पाइप, आगे का बकेट का, ये का हाइड्रोलिक पाइप, ये गैस किलो को पॉकेट दिखाता हूँ। ये कितनी बकेट है, ये लिखा है पॉकेट। ये देखें कैसे मशीन आपको पीछे के दिखाता हूँ। ये है बूम आम और बकेट, ये बूम का हाइड्रोलिक, ये आम का हाइड्रोलिक और ये बकेट का हाइड्रोलिक की लिंक पिन बकेट की, और ये बकेट, और ये है स्टेबल पायलटेड रॉड, और ये है पाइप। ओके ये विंडो सारी, ये डोर, ये विंडो मस्त है। आपको जेसीबी का दिखा दो, ये देखो पलटी है, इसको पलटी करना है। ओके तो दोस्तों, तो ये वीडियो आपको कैसे लगी हमें लाइक में बताइए। एक और इस मशीन का फ़ायदा दिखाता हूँ। ये देखिए, ये कस्टमर केयर का नंबर है, मैं पूछता हूँ, टोल फ्री नंबर है। और ये देखें, मैं को पढ़ के भी दिखाता हूँ। गैस कस्टमर केयर टोल फ्री, ये मराठी में भी लिखा है 1800300970। तो ये वीडियो आपको कैसे लगी हमें लाइक में बता दीजिए। और ये है हेडलाइट और ये है डोर हैंडल। तो बाय, फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय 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 बाय। गैस की मशीन है।